नाम तो सुना होगा। ओके, इसका कंप्लेंट है साउंड आ रहा है। ठीक है, ब्लो चल रहा था, साउंड आ रहा था, तो चेक करते हैं पहले ये। ओके ओके, और साउंड तो ज़बरदस्त आ रहा है। ठीक है, ओके, तो पैनल ये खोलते हैं ब्लोअर सेक्शन, उसके बाद देखते हैं। ओके ओके, बैरिंग का आवाज़ है, बैरिंग का आवाज़ है, यस, बैरिंग का आवाज़ है। बैरिंग या मोटर कौन सा है? एक मिनट। ओके, तो अभी कंफर्म होने के लिए ब्लोअर के तरफ से साउंड आ रहा है या मोटर के बैरिंग से इंटरनल, तो बेल्ट निकाल दी है। ठीक है, अभी कॉन्टैक्ट पुश करते हैं, चेक करते हैं। ओके, अभी रोक दिए मोटर का साउंड है, मोटर के तो कंफर्म है कि जो साउंड जो आ रहा है वो ब्लोअर मोटर के अंदर से आ रहा है, तो बैरिंग उसका डैमेज है, बैरिंग चेंज करना पड़ेगा। ओके, मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, YouTube पे जाएं, HVACAMJAD अमजद मिला के लिखें और सर्च करें, और यहाँ से आप सब्सक्राइब करें। प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल, लाइक, शेयर, और कोई सवाल है तो आप कमेंट्स कर सकते हैं।